सुबह उठते ही खांसी आती है और आप सोचते हो नॉर्मल है। नॉट ऑलवेज। अगर खांसी 2-3 हफ्तों से ज्यादा रहे या सांस लेने में दिक्कत हो तो यह अस्थमा, एलर्जी या लंग इन्फेक्शन का साइन हो सकता है। स्पेशली अगर आप स्मोकर हैं या पोल्यूटेड एरिया में रहते हैं, रिस्क और ज्यादा है। अर्ली ट्रीटमेंट से प्रॉब्लम कंट्रोल हो सकती है। खांसी को हैबिट मत समझो, सिग्नल समझो।